पंजाब राज्य अनुसूचित जाति कमीशन में आज मरहूम गृह मंत्री सरदार बूटा सिंह जी का जो विवाद उनके साथ जो भद्दी शब्दावली यूज की गई है उसको लेकर कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष राजा बड़िंग जी उर्फ अमरिंदर सिंह राजा ब्रिंग जी को आज तलब किया गया था इसी के साथ ही डिस्ट्रिक्ट चुनाव अधिकारी कम डिप्टी कमिश्नर तरन उनको भी तलब किया गया था इस मामले में माननीय राजा बड़िंग जी की ओर से उनके एडवोकेट अर्शप्रीत खड़ियाल जी एडवोकेट अर्शप्रीत खड़ियाल जी पेश हुए वो हमें एक पत्र देके गए हैं राजा बड़िंग जी की ओर से जिनको राजा बड़िंग जी ने ऑथोराइज किया और उसमें उन्होंने चुनाव के बाद पेश होने के लिए समय मांगा इसी तरह से अगली कड़ी में जो हमारे डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर हैं, कम डिप्टी कमिश्नर तरन उन्होंने भी यह अपना जो है अपनी बेनती भेजी है अपनी रिक्वेस्ट भेजी है जिसमें उन्होंने ये मांगा है कि हमें चुनाव है चुनाव में हम प्रक्रिया में लगे हुए हैं वोटर सूचियां हैं उनमें और और बहुत सारे काम है तो हमें छेद नवंबर की जो आज की उनकी पेशी थी उससे छोट दी जाए इसको स्वीकार करते हुए कमीशन की ओर से डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर कम डिप्टी कमिश्नर को हमने चिट्ठी जारी कर दी है जिसमें हमने उनको 17 नवंबर आफ्टर चुनाव क्योंकि 14 तारीख को गिनती है 14 नवंबर को 15 नवंबर एक दिन चोर जाब्ते का रहता है 16 को संडे है और सत्रह तारीख को हमने उनको इसके रिगार्डिंग मॉरल कोड ऑफ कंडक्ट की जो जो उल्लंघना हुई है उसके बारे में जितनी भी कार्रवाई रिपोर्ट है उसके पूरे डॉक्यूमेंट रूरल बुक हमने उनसे मांगे हैं इसके साथ एक नई बात हमने आज रखी है पंजाब के लोगों के लिए कि एस एस पी जो है जिन्होंने कल मान जो श्री राजा अमरिंदर बड़िंग जी के खिलाफ एस सी एस टी